वेलकम टू हेल्दी हो। आज हम बात करेंगे गले से जुड़ी हुई एक बहुत ही कॉमन समस्या है, वो है कफ। कफ कई तरीके से हो सकता है, सूखी हो सकती है या फिर उसमें मवाद हो सकता है, स्पूटम जिसे हम कहते हैं। सूखी कफ जो है, ड्राई कफ, उसके कई कारण हैं। पहले तो एलर्जी है। अक्सर देखा गया है कि जब सूखी खांसी होती है वो 1 2 3 4 ऐसे इकट्ठे ही होती है और उससे क्या होता है कि सांस भी साथ ही रुकती है, तो वो ज़्यादातर एलर्जिक कफ होती है। दूसरा, सूखी खांसी एसिडिटी की वजह से भी होती है। जिन लोगों में एसिड की मात्रा ज़्यादा होती है या जिनको बार बार गैस्ट्रिक डिस्कम्फर्ट होता है या फिर उनको लगता है कि कुछ खट्टा पानी उनके गले में बार बार आता है, तो उन पेशेंट्स में भी जिनको ज़्यादातर एसिड की दवाई खानी पड़ती है तो उनमें भी सूखी खांसी होती है। और दूसरा, हमें गौर करनी है कि वो खांसी रात को होती है कि दिन को होती है। आपको अगर खांसी 10 दिन से ज़्यादा है और उसका घर पे आप इलाज कर रहे हैं, अक्सर हमने देखा है कि घर पे कोई भी तरह की खांसी हो उसके लिए अदरक की चाय दे देते हैं, पर ये बिल्कुल गलत है। अदरक की चाय हमेशा हर खांसी के लिए नहीं है, ठीक नहीं बैठती है, इससे खांसी और बढ़ सकती है। आप गर्म पानी के छोटे छोटे सिप्स ले सकते हैं, वो ज़्यादा इफ़ेक्टिव है रैदर देन अदरक की चाय। अगर आपको खांसी से आसपास का एनवायरनमेंट ख़राब हो रहा है, आपका वर्क लाइफ ख़राब हो रही है, आपको सोसाइटी में बैठने में प्रॉब्लम आ रही है, तो आपको कहीं ना कहीं जो खांसी है वो उसका रूट कॉज देखना है, उसके लिए डॉक्टर को कंसल्ट करना पड़ेगा। तीसरा, अगर खांसी के साथ मवाद आता है और वो 2 तरह से आ सकता है, छाती से भी आ सकता है, आपको छाती में दर्द होगा या आपको सांस लेने में तकलीफ़ होगी या उसके साथ ज़्यादातर बुखार होता है। मवाद आपको नाक के पीछे से भी आ सकता है, जिसे हम साइनोसाइटिस कहते हैं। जब साइनस, हमारी ये हवा की थैलियाँ हैं, इनमें जब मवाद इकट्ठा हो जाता है, उसमें बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है, तो हमारे नाक के पीछे से बलगम उतरता है और अक्सर वो रात को खांसी ज़्यादा करता है। जो लोग सोए सोए खांसी करते हैं और वो उठ जाते हैं, उनमें 2 कारण हैं, एक तो एसिडिटी की वजह से और एक नाक के पीछे से जो मलबा आता है उसकी वजह से। तो ये सब विस्तार में बताने का यही मतलब है कि सारी जो भी खांसी होती है उनके अलग अलग कारण हैं। तो आप आइडिया ले सकते हैं इस वीडियो के माध्यम से कि ये किस कारण से है और आपको डॉक्टर के पास जाना है। और हेल्दी जानकारी के लिए लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। हेल्थी हो।